अरे बच्चों, ये क्या हो गया आज? अरे ये देखो, ये हमारा जॉन्डियर ट्रैक्टर। ओ ये हमारा फोर्ड ट्रैक्टर। बच्चों देखो, हमारे ड्राइवर तो मिट्टी में दबे हुए हैं और हमारे ट्रैक्टर वैसे ही खड़े हैं। ये देखो, चलो चलो बच्चों, ड्राइवर को बाहर निकालते हैं और उनको पूछते हैं वो मिट्टी में कैसे दब गए। अरे ड्राइवर देखो, अरे बच्चों देखो देखो, ड्राइवर तो कितना ज्यादा मिट्टी में दबे हुए हैं। बच्चों अब तक तो हमारे व्हील और हमारे ट्रैक्टर ही मिट्टी में दबते थे, आज क्या हुआ? अरे लगता है चोरों ने कुछ बड़ा ही धमाका किया होगा। चलो चलो ड्राइवर, बाहर आओ। ये क्या मिट्टी में दब के बैठे हो? ये देखो, ये ड्राइवर तो ये मिट्टी में दब के बैठा था। और ये क्या? अरे ड्राइवर, तुम भी मिट्टी में दब के बैठे हो। चलो चलो बाहर आओ। बच्चों देखो, ये दोनों ड्राइवर यहाँ मिट्टी में बैठे थे। अरे तुम मिट्टी में कैसे बैठे हो? बताओ बताओ। अरे ये तो लेट ही गया। चलो चलो इसको पूछते हैं। अरे ड्राइवर, मिट्टी में क्यों बैठे थे? चोर फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली लेके चले गए और जब हमने उनसे मुकाबला किया तो वो हमें इस मिट्टी में दबा के चले गए। अरे देखो बच्चों, हमारा जॉन्डियर ट्रैक्टर और फोर्ड ट्रैक्टर यहाँ खड़े हैं। चलो बच्चों, इन दोनों को हम जॉन्डियर ट्रैक्टर की ट्रॉली में बिठा देते हैं और चोरों से हमारे फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली लेने चलते हैं। चलो चलो ड्राइवर, चलो। अरे ठहरो ठहरो ड्राइवर, कहाँ जा रहे हो तुम? अरे बच्चों ये देखो, ये यहाँ पे कोई बड़ा सा ट्रैक्टर है। ओ देखो, इसके व्हील तो कितने बड़े बड़े हैं। देखो देखो, ओ इसके ऊपर तो ये देखो, ये कौन सा ट्रैक्टर है? अरे ये तो HMT ट्रैक्टर है। बच्चों HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली कहाँ गई? लगता है फोर्ड ट्रैक्टर की तरह HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली भी चोर लेके चले गए। चलो चलो, HMT ट्रैक्टर को हम जॉन्डियर ट्रैक्टर की ट्रॉली में लोड कर लेते हैं। चलो ड्राइवर। अरे बच्चों, कितने बड़े बड़े व्हील वाला ट्रैक्टर को चलो बाहर निकालते हैं। अरे ये देखो, इतना बड़ा ट्रैक्टर जो मिट्टी में दबा हुआ था। ये देखो, अरे बच्चों, इसकी ट्रॉली भी नहीं है यहाँ पर। बच्चों आज क्या हो रहा है? इस वाले HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली, फिर मिनी HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली और फिर फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली। अरे क्या हो रहा है ये सब? चलो चलो HMT ट्रैक्टर, तुम यहाँ साइड में खड़े हो जाओ, हम तुम्हारी ट्रॉली भी ढूंढेंगे। चलो ड्राइवर, हमें सभी ट्रैक्टर की ट्रॉली को ढूंढना है। चलो ड्राइवर, आ जाओ चलो। अरे फोर्ड ट्रैक्टर रुको, देखो यहाँ पर एक गाड़ी दिख रही है। चलो देखते हैं कौन सी गाड़ी है ये। कितनी सुंदर, कितनी प्यारी गाड़ी है। देखो इसके व्हील तो बिल्कुल ठीक है, पर बच्चों ये किसके ऊपर खड़ी थी? चलो इसको यहाँ नीचे उतार के खड़ा कर देते हैं। और ये देखो, ये इतना बड़ा व्हील कौन सी गाड़ी का है? देखो देखो, चलो चलो निकालते हैं इसको। अरे बच्चों, ये तो 2 व्हील हैं। लगता है हम तो सिर्फ फोर्ड ट्रैक्टर और HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली ढूंढने जा रहे थे। लगता है हमारे और मिनी ट्रैक्टर भी जंगल में फंसे हुए हैं। बच्चों अब हमें उन्हें भी ढूंढना होगा और इस इतने बड़े व्हील को हम कैसे लेके जाएं? हमारे पास तो सिर्फ एक ही ट्रॉली है, उसमें भी ड्राइवर बैठे हुए हैं। क्या करें बच्चों? चलो चलो इस व्हील को यहीं छोड़ देते हैं, वापस आते टाइम इस व्हील को लेके चलेंगे। अरे फोर्ड ट्रैक्टर के ड्राइवर रुको, देखो यहाँ पर क्या है। चलो चलो देखते हैं क्या है यहाँ पर। अरे कितनी बड़ी पंखुड़ियाँ हैं। चलो चलो मिट्टी को उठा के देखते हैं क्या निकलता है इसके नीचे। अरे ये तो
इतना सुंदर हेलीकॉप्टर है। देखो इसमें तो पायलट भी बैठा है। देखो ये पायलट है और ये पायलट इस हेलीकॉप्टर को ऐसे ही आकाश में फ्लाई करवा रहा है। ये देखो, अरे इतने सुंदर सुंदर हेलीकॉप्टर कहाँ से आए जा रहे हैं हमारे पास। चलो इस सुंदर हेलीकॉप्टर को हम यहाँ खड़ा कर देते हैं। बच्चों ये देखो, यहाँ हमें और भी गाड़ियाँ दिखी हैं। चलो चलो जाकर देखते हैं ये यहाँ पर क्यों खड़ी है। हमें हमारे HMT ट्रैक्टर, फोर्ड ट्रैक्टर और बड़े HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली भी ढूंढनी है। ये देखो, अरे ट्रैक्टर तुम्हारी क्या प्रॉब्लम है, तुम यहाँ क्यों खड़े हुए हो। मेरे टैंक चोर चोरी करके लेके चले गए, प्लीज मेरे टैंक ढूंढ दो। अरे अरे बच्चों, आज तो क्या हो रहा है, चोर हर किसी की ट्रॉली और टैंक चोरी करके लेके जा रहे हैं। चलो तुम यहाँ खड़े हो जाओ, हेलीकॉप्टर तुम भी इसके साथ खड़े हो जाओ। और ये क्या, ये टैक्सी कार ये यहाँ क्यों खड़ी है। अरे टैक्सी कार तुम यहाँ क्यों खड़ी हो। मैं इन सभी गाड़ियों की हेल्प करने के लिए यहाँ खड़ी हूँ, प्लीज तुम इनकी हेल्प कर दो। अरे अरे टैक्सी कार, चलो तुम भी यहाँ खड़ी हो जाओ, हम इनकी हेल्प जरूर करेंगे। देखो ये कौन सी गाड़ी है, चलो चलो इसको यहाँ नीचे उतारते हैं, देखते हैं ये कौन सी कार है। अरे अरे बच्चों, ये तो रोबोट कार है। लगता है ये रोबोट कार इन सभी गाड़ियों की हेल्प करने के लिए यहाँ आई है। देखो इतनी बड़ी रोबोट कार भी इनकी ट्रॉलियों को ढूंढ नहीं पाई। अरे ये क्या है यहाँ पर, अरे अरे ये कौन सा ट्रैक्टर है। अरे ये ट्रॉली तो हमारे HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली है। ये ट्रॉली इस ट्रैक्टर में क्यों लगी हुई है। चलो चलो इसको बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, देखो ये हमारी जॉन डियर ट्रैक्टर की ट्रॉली में ये देखो ये ट्रैक्टर लोड हो रहा था। चलो इस ट्रॉली को इसमें अटैच करते हैं। अरे लगता है चोर चोरी करके लेके आए होंगे। तो इस रोबोट कार ने बच्चों, ये देखो रोबोट कार कितनी ब्रेव है। रोबोट कार थैंक यू, तुमने HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली को बचा लिया। ये देखो बच्चों HMT ट्रैक्टर, चलो तुम सब एक जगह खड़े रहो ताकि चोर दोबारा लेके ना जा पाए तुम्हें। बच्चों चलो देखो इस वाले ट्रैक्टर की भी बच्चों ट्रॉली नहीं है। चलो चलो इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं और आगे चलते हैं। अरे अरे ये क्या, ये कौन सा ट्रैक्टर है, ये तो हमारा स्वराज ट्रैक्टर लग रहा है बच्चों। अरे अरे ये स्वराज ट्रैक्टर के ऊपर ये कौन सी गाड़ी है, ये तो आर्मी फोर्स की गाड़ी है। ये तो बिल्कुल ठीक है, आर्मी फोर्स की गाड़ी, तुम यहाँ खड़ी हो जाओ। और ये क्या, ये तो बस है, ये भी बिल्कुल ठीक है और कितनी सुंदर है। चलो तुम भी यहाँ खड़ी हो जाओ बस। और बच्चों ये देखो स्वराज ट्रैक्टर के आगे पीछे के व्हील ही नहीं है बच्चों। बच्चों जो पीछे इतने बड़े बड़े व्हील मिले थे वो स्वराज ट्रैक्टर के ही थे। बच्चों हम इनको वापस लेके आएंगे उन व्हील को वगैरह को, पर अभी हमें ट्रॉली ढूंढने जाना है। चलो ड्राइवर। अरे फोर्ड ट्रैक्टर की ड्राइवर, देखो बच्चों यहाँ पर एक मिट्टी का ढेर लगा हुआ है। चलो चलो देखते हैं कहीं हमारे फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली इसमें तो नहीं है। चलो चलो मिट्टी को उठा के देखते हैं। अरे अरे देखो इसमें तो लगता है बहुत सारी गाड़ियां हैं। ये देखो ये सुपरमैन वाली येलो कलर की गाड़ी, बच्चों इसके भी 2 व्हील मिसिंग है। चलो चलो देखते हैं और क्या है। अरे अरे ये तो स्वराज ट्रैक्टर के व्हील मिले हैं बच्चों। चलो चलो इनको यहाँ रख देते हैं। बच्चों हमारे फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली भी इसी में होगी शायद। चलो चलो देखते हैं ये क्या है। अरे अरे वो मिनी ट्रैक्टर मिले थे ना बच्चों रास्ते में, ये उसका टैंक है।
चलो इसको यहाँ रख देते हैं। लगता है चोरों ने चोरी करके सभी गाड़ियों को यहाँ पे छिपा दिया था। अरे अरे ये देखो, फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली भी मिल गई। चलो चलो बच्चों, फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली को हम फिक्स कर देते हैं। ये देखो ड्राइवर, देखो तुम्हारे फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली मिल गई है। और ये देखो बच्चों, चलो चलो बच्चों, ये क्या, देखो हमें तो एक येलो कलर का व्हील मिला है। और ये व्हील पता है बच्चों, ये इसी सुपरमैन गाड़ी का है। बच्चों ये देखो, ये रेड कलर का क्या मिला है। अरे अरे ये तो बंद वाली ट्रॉली है और ये दूसरे वाले मिनी ट्रैक्टर की है। बच्चों देखो, हमें कितने सारे वो मिले हैं पार्ट्स। और ये देखो, अरे अरे बच्चों, एक बार मिट्टी हटा के और देख लेते हैं, कहीं और कोई गाड़ी तो नहीं दबी हुई है यहाँ पर। नहीं बच्चों, यहाँ पर और कुछ नहीं है। चलो चलो इनको फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली में लोड कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, अब हम इन व्हील को फिक्स कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, देखो पहले हम ये वाला व्हील फिक्स करेंगे। ये देखो बच्चों ये देखो, ये व्हील हमने फिक्स कर दिया। अरे अरे ये क्या, व्हील तो फिर से निकल गया। चलो चलो दोबारा फिक्स कर देते हैं। बच्चों ये व्हील तो फिक्स कर दिया, चलो चलो इस व्हील को भी फिक्स कर देते हैं। बच्चों हमने इसके 2 व्हील को फिक्स कर दिया है। चलो गाड़ी तुम यहाँ खड़ी हो जाओ, अब हम सभी पार्ट्स को लेके चलते हैं। चलो ड्राइवर, रुको रुको ड्राइवर। अरे अरे क्या हुआ, तुम कैसे गिर गए? जोन डियर फोर्ड ट्रैक्टर का ड्राइवर तो गिर गया। अरे ड्राइवर तुम कैसे गिर गए? देखो हमें यहाँ पे एक ट्रैक्टर मिला था जिसकी ट्रॉली और व्हील हम ढूंढने गए थे। ये देखो हम सबको लेके आ गए। चलो चलो सबको ट्रॉली से नीचे उतारते हैं। ये देखो बच्चों, ये व्हील बच्चों, ये देखो बच्चों दूसरा व्हील। अरे हमारे दोनों ट्रैक्टर बच्चों देखो चल के बड़े ट्रैक्टर के पास आ गए। ये देखो बच्चों, चलो इनके पार्ट्स को हम इनमें फिक्स कर देते हैं बच्चों। अरे ट्रैक्टर तुम चोरों से बच के चला करो, वरना तुम्हारी सारे पार्ट्स की चोरी हो जाएगी। ये देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर कितना सुंदर लग रहा है। बच्चों चलो इस टैंक को भी इसमें अटैच कर देते हैं। ये देखो फार्म ट्रैक्टर का भी ये टैंक अटैच हो गया। चलो चलो तुम भी इस ट्रक गाड़ी के पास खड़ी हो जाओ, ट्रैक्टर गाड़ी के पास। बच्चों अब सौरा ट्रैक्टर के व्हील की फिक्सिंग कर देते हैं बच्चों। ये देखो बड़े बड़े व्हील को फिक्स करना बहुत मुश्किल काम है बच्चों ये देखो हम व्हील को फिक्स करने वाले हैं। ओ ये हमारा व्हील फिक्स हो गया बच्चों, ये व्हील तो फिक्स हो गया। चलो चलो दूसरा व्हील फिक्स करते हैं। ये देखो बच्चों हमने सोजा ट्रैक्टर के व्हील को फिक्स कर दिया। चलो बच्चों अब हम इन व्हील को फिक्स कर देते हैं। चलो सौरा ट्रैक्टर। ये देखो सौरा ट्रैक्टर के आगे पीछे के व्हील फिक्स हो गए। बच्चों हम तो फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली ढूंढने निकले थे और हमने कितनी सारी गाड़ियों की हेल्प करी। बाय बच्चों, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।